जो दिक्कत आ रही है कि ये आवाज़ बहुत ही ज़्यादा कर रहा है, जैसे ही चलता है तो डरावनी आवाज़ आती है ची ची करके। तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है आज इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे, तो वीडियो को एंड तक बने रहिए। यहाँ पे क्या क्या इनके जो ऊपर वाला जो नट है वो हमने आसानी से खोल लिया, वो कनेक्शन भी जो हमने यहाँ पे आसानी से जो है अलग कर लिया है। शटर के जो वायर है आपको जरूर याद कर लेना है स्टार्टिंग रनिंग और कॉमिंग कौन सा है, जिससे आपको वापस लगाने के टाइम पर यहाँ पे क्या क्या इनके जो नट है वो भी खोल लिया। खोलने के बाद कनेक्शन भी अलग कर लिए। अलग करने के बाद हमारी बारी आ गई जो इनके जो तीनों वो भी खोलने की। तो हमने यहाँ पे क्या किया, इनको जो तीनों नट है वो भी हमने आसानी से खोल लिया। खोलने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो ऊपर वाला ढक्कन है वो आसानी से खुल गया। स्टेटर भी हमारा जो है दिख चुका है। अब हमारी बारी आ गई इसके बेरिंग निकालने की। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये टी की सहायता से जो ऊपर वाला बेरिंग हमने यहाँ पे निकाल लिया। निकालने के बाद हमने यहाँ पे बेरिंग पुलर की सहायता से 5201 का जो बेरिंग है नीचे वाले ढक्कन का वो भी हमने आसानी से जो है खोल लिया। जिस तरह मैंने यहाँ पे खोला है उसी तरह आप भी जो खोल लेना है बेरिंग पुलर की सहायता से। तो हमारी बारी आ गई इसके अंदर नया बेरिंग डालने की। तो हमने यहाँ पे क्या किया 6202 का और 6202 का जो बेरिंग हम यहाँ पे लेके आ गए। हमने यहाँ पे ऊपर वाला बेरिंग डाल के देखा तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो सीट है वो पूरी तरह से जो लूज है। तो आप 4 रेती की चोट मार के आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारी जो सीट है वो पूरी तरह से जो टाइट हो चुकी है। हमने यहाँ पे किया क्या इसके अंदर जो बेरिंग डाल दिया। बेरिंग डालने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो बेरिंग है वो एकदम ओके डल गया। हमने यहाँ पे ऊपर वाला ढक्कन भी इसके अंदर फिट कर दिया। फिट करने के बाद हमने यहाँ पे इसके अंदर राउटर डाल दिया। राउटर डालने के बाद हमने यहाँ पे जो स्प्रिंग के साथ में जो बेरिंग भी इसके अंदर डाल दिया। ऊपर वाला ढक्कन भी हमने यहाँ पे लगा दिया। ढक्कन लगाने से पहले आपको जरूर याद रख लेना है इसके जो छेद है जैसे नट के वो आपको जरूर मिला लेना है, जिससे आपको कोई दिक्कत। फिर हमने यहाँ पे क्या किया तीनों को जो नट को टाइट कर दिया। टाइट करने के बाद हमारी बारी आ गई कनेक्शन। जिस तरह हमने यहाँ पे कनेक्शन को खोला था उसी तरह हमें यहाँ पे कनेक्शन को जो टाइट करना है। हमने कनेक्शन को जो है आपको कनेक्शन करना है। जिस तरह हमने कनेक्शन खोला था उसी तरह आपको कनेक्शन को जोड़ना है। हमने यहाँ पे क्या किया जिस तरह हमने खोला था उसी तरह हमने यहाँ पे वापस जोड़ दिया। कैपेसिटर का कॉमन का जो रनिंग वायर का जोड़ने के बाद जो आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे हमने सप्लाई दिया तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि किस तरह हमारी जो यहाँ पे जो आवाज है वो पूरी तरह से जो चेंज हो चुकी है, यानी साइलेंट हो चुका है। इसी तरह आप भी जो है अपने पंखे को घर बैठे जो है चेंज कर सकते हो।